वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को, ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। और लाइक करें वीडियो को और यहाँ पर एरो पर क्लिक करके वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा।
पूरे प्रोजेक्ट में आपने देखा कि ये ऑटोमेटिक चलने वाला बेल है। पिछली बार जो मैंने बनाया था वो क्या था, वो था पानी से चलने वाला जिसमें पानी बर्बाद होता था, लेकिन इसमें ऐसा कुछ होता नहीं। इस पूरे प्रोजेक्ट में आपको ऐसा लगा होगा कि ये कोई मैजिक है, तो दोस्तों ये कोई मैजिक नहीं, इसके पीछे एक साइंस है। दोस्तों बता दूं कि इस प्रोजेक्ट में पानी आपको भरना होता है 500 ग्राम, मतलब कि 500 ग्राम की बोतल लेनी होती है, जो कि मैंने स्प्रे की बोतल यूज़ की थी। आप वाटर बोतल यूज़ करना ताकि इससे आप सक्सेसफुली कर सके प्रयोग। तो दोस्तों इसके कारण क्या होता है कि 100 ग्राम पानी उसमें डाल दो, सारे बोतल में 100 ग्राम पानी, और बोतल 500 ग्राम की रखते हो तो टोटल बोतल 500 ग्राम की होनी चाहिए। अगर लीटर की रखते हो तो लीटर की होनी चाहिए। इससे क्या होता है कि पानी के वजन की वजह से, गुरुत्वाकर्षण की वजह से वो घूमता रहता है। आप इसमें डीसी पावर मोटर लगा के आप इसमें बिजली भी पैदा कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को, ताकि सबसे पहले आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके, और लाइक करें वीडियो को।